एक बात याद रखना, जो दूसरों का बुरा सोचता है ना, उसका खुद ही बुरा होता है। कोई किसी का बिगाड़ नहीं सकता। हाँ, हसद करने वाला जलता रहेगा, कम किसी का कुछ नहीं कर सकेगा। जो उसके नसीब में है उसको मिलकर रहना। कितना गंदा है वो शख्स जो ये सोचता है कि किसी मुसलमान को बर्बादी हो जाए। सारी दुनिया मिलकर किसी को नीचे करने की कोशिश करे ना, और अल्लाह ने इज्जत रखी है तो कोई नीचे कर नहीं सकता। और सारी दुनिया मिलकर किसी को उठाने की कोशिश करे और नसीब में जिल्लत लिखी है तो कोई उसको बचा नहीं सकता। वतुइज्जु मन तशा।